हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? उम्मीद करते अच्छी होंगी। मैं भी अच्छी हूँ। सबको राधे राधे। मैं बना रही हूँ ना आंवले का मुरब्बा। तो मैंने आंवले आधा किलो आंवले आई, मैंने इसको धो के काट के और इसमें तेल गरम कर दिया। इसमें थोड़ा सा जीरा डालेंगे और सौंफ और मेथी मैंने थोड़ा दरदरा पीसा है दोस्तों। इसमें आंवले डालेंगे। दोस्तों ये आंवले ना पके हैं, थोड़ा सा हल्के पके हैं। तो इसमें डालेंगे थोड़ा सा काला नमक, थोड़ा सा ही डालना है, थोड़ा सा वाइट नमक और थोड़ा सा ये डालेंगे मसाला। फिर हमने बाद में जीरा डालना है, भुना हुआ जीरा। तो अब इसमें डालेंगे दोस्तों, ये आधा किलो से थोड़ा सा कम ही गुड़ है, आधा किलो से थोड़ा कम ही आंवले हैं। तो फिर इसमें ये डाल देते हैं और इसको धीमी आंच पर ही पकने देना है। दोस्तों देखो गुड़ ने ना अपना सारा पानी छोड़ दिया, गुड़ ने गल गया। तो जैसे ज़्यादा होता है ना दोस्तों, तो इसमें ना झाग निकलता है, तो ये ना थोड़ा सा निकालना चाहिए। पर ये मेरा थोड़ा ही बना रही हूँ तो ये अच्छा होता है। अब इसमें डालेंगे, मैंने ग्राइंड करा था अदरक। और वैसे इसमें कच्ची हल्दी डालते, पर सूखी हल्दी भी डाल सकते जिसके पास नहीं है। थोड़ी सी हल्दी अच्छी होती है ना, नज़ला जुकाम होता है ना दोस्तों, तो उसके लिए फिर ये अच्छी होती है। सर्दी हो चाहे गर्मी हो, ये वाली दवाई काम नहीं करती है। ये मैंने भुना हुआ जीरा रखा था, तो आप इसको डाल सकते हैं। तो इसको ना थोड़ी देर पकने देंगे। दोस्तों आप देख सकते हैं आंवले का मेरा मुरब्बा तैयार हो गया है। तो आजकल मार्केट बाज़ार में ना, वो तो बाज़ार भी है हरे आंवले और लगे भी हैं पेड़ों पर, उसका अच्छा से बना सकते हैं। पर दोस्तों ये ध्यान रखें कि जितना आंवला है उतना ही गुड़ लेना है और उसमें ज़्यादा पानी नहीं पड़ना चाहिए, बिल्कुल भी एक बूंद भी भाप का भी नहीं पानी पड़ना चाहिए। और आपको वीडियो अच्छी लगी हो शेयर करना दोस्तों, लाइक करना। बाय बाय, थैंक यू।